आर्मी डॉग सेंटर के तरबियत याफ्ता सुराग रसां खोजी कुत्ते 24 घंटे मौजूद हैं। चोरी, डकैती, कत्ल, अगवा या किसी भी किस्म की वारदात हो जाने की सूरत में पाकिस्तान के किसी भी शहर या गांव से अभी राब्ता करें। हमारी टीम फौरन खोजी कुत्ते लेकर आपके पास पहुंच जाएगी। इमरजेंसी राब्ता नंबर 0345-878-6511 और 0321-648-1511।